बेटा द्वारा भगवान परीक्षित जी, भगवान बोले चिंता मत करो माते, मैं जा रहा हूं भैया सुदामा को साथ में लेके शाम तक लौटा होता। भगवान चले आगे, पीछे पीछे सुदामा। गुरु माता ने सोचा जी सुबह ही जा रहे, कुछ बना भी नहीं पाया, दोनों बेचारे भूखे जा रहे, पता नहीं कब लौट के आ पाए। तो थोड़े चना भुने हुए पड़े थे माता, भुने हुए चना, वो भुने हुए चना एक पोटली में बांध करके गुरु माता ने सुदामा को दिए और कहा सुदामा तुम दोनों भैया जा रहे, अगर दोनों को विलंब हो, अगर आपको समय लगे तो दोनों भैयन को भूख जब लगे तो मिल बांट के आधो आधो हिस्सा करके, दो भाग करके, आधे आधे चना करके दोनों भैया मिल बांट के खा लेना। माता बनो सुदामा बोला ठीक है माते। चलते चलते जंगल में पहुंचे। अब सुदामा भैया बोलो कन्हैया तू ग्वाल गमारा है, पेड़ पे चढ़ जा, मैं ब्राह्मण हूँ, मैं ब्राह्मण को छोड़ा मैं कहा जानू पेड़ पे चढ़नो। भगवान कन्हैया चढ़ जाते हैं, काट काट करके सूखी सूखी लकड़ियों को, सूखे सूखे ईंधन को काट काट करके गिरा रहे माताओं। और सुदामा एकत्रित करते जा रहे उन लकड़ियों को, उस ईंधन को। भगवान सोच रहे मां साहब का इतना प्रबंध करके, इतना ईंधन का प्रबंध करके ले चलो जो मैया कम से कम एक हफ्ता तक परेशान ना हो। अब माताओं सुबह से शाम हो गई, आप ही आप में लकड़ियां काटते रहे दोनों भाई कि लकड़ी लाने में उन्हें मर हो गई शाम और पानी भी बरसने लगा, लौट न पाए श्याम। माँ का महीना है, बर्फ पड़ रही है, बादल छाए, ठंडी ठंडी फुहार पड़ रही है, ठंडी हवाएं चल रही, शीतल हवाएं चल रही हैं। सुबह से शाम, शाम से रात्रि होने लगी। हो गई। भगवान सोच रहे पानी अब बंद होएगो, अब बंद होएगो, अब बंद होएगो, लेकिन बारिश बंद नहीं हुई। ईंधन भी सूखा, ईंधन भी भीग गया। जब भीग गया माताओं तो ईंधन में वजन हो गया, क्योंकि सूखी लकड़ी के ऊपर अगर पानी डाल दिया जाए तो उसमें जितना हरी लकड़ी में, हरे ईंधन में वजन होता है ना, उतना ही वजन हो जाता है, उसका भार बढ़ गया। अब भगवान सोच रहे पानी बरस रहा है, पैर भी फिसलेंगे, बारिश बंद हो तब लेके जाए ईंधन घर। भगवान कन्हैया ऊपर डाली पर बैठे, सुदामा नीचे। अब भूख लगी माताओं, भूख जो जना सुदामा माने था वो मनमोहन को दिए और धीरे धीरे चबने लगो, धीरे धीरे चबने लगो, बन के प्रकट चुकी सुदामा नीचे बैठो और कन्हैया ऊपर पेड़ पे लगे। अब सुदामा सोच रहा, थर-थर बदन कांप रहा। सुदामा को भूख लगी, सुदामा ने धीरे से पोटली निकाली और फेंटा से पोटली निकाल करके गांठ खोल करके चना देखे। सुदामा के मन में पाप आ गया। सुदामा सोचने लगे जो चना है थोड़े, अगर थोड़े चने में से आधे चना कन्हैया को मैंने दे दिए तो मैं भूखा रह जाऊंगा, मेरा पेट नहीं भरेगा। सुदामा के मन में पाप आया। सुदामा बोले कन्हैया तुम कहाँ चालाक चतुर चालाक है, अरे ग्वाल हमारा है,
पावे गो। सुदामा एक एक करके दाना मुंह में डाल करके चापने लगे। बोले चुपचाप हम एक एक करके चापते रहेंगे, रात भर में चब लेंगे, वो कन्हैया को पता भी नहीं चलेगा। जो धीरे धीरे करके एक एक दाना चापने लगे। माँ साहब एक बात तो कहेंगे, चना कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है जो चुपचाप चाप लिए जाए। पहली बात तो दांतन वालों जब पाएगो, बिना दांतन को तो एक डाल देगा, सवेरे डाल देगा मुंह में और सवेरे दानों शाम को निकाल लीजिए। हाँ सीधो साबित बिना दांतन वालों है। मेरी दादी जी की दांत नहीं थे, चना डाल लेती थी सवेरे तो शाम को कोई ऐसे मुंह में लहरा ला देती और सीधो निकाल देती थी। बोले फूटन नहीं, सवेरे को डाले मुंह में हैं। तो याद रखना माता, बिना दांतन वालों तो चबकी नहीं।